अगर आप सोचते हैं कि एरोप्लेन के टायरों में सामान्य हवा भरी जाती है तो आप गलत हैं। एरोप्लेन के टायरों में नाइट्रोजन गैस भरी जाती है। ऐसा इसलिए किया जाता है कि हवा में 78% तक नाइट्रोजन होती है, जबकि 21% तक ऑक्सीजन और 1% अन्य गैस। नाइट्रोजन से रबर को कोई नुकसान नहीं होता, जबकि ऑक्सीजन से टायर खराब हो सकता है। ऑक्सीजन से अक्सर टायर की इलास्टिसिटी और मजबूती खो देता है। ऐसे में ऑक्सीजन रबर के कणों पर अटैक कर देती है, जिससे टायर फटने का खतरा रहता है।